By the way, sorry. This is Ria Khanna, our manager HR. And she holds the entire reins of our workforce, including mine now. So, Gaurav, you have fared pretty well in your 10th, got better in your 12th, but your graduation marks really dipped. Any particular reason for this inconsistency? I could have fared better in the 10th standard, but the Cricket World Cup fell around the same time. The 12th standard went smoothly, but by the time I reached college, I had lost interest in the course. I guess it was too theoretical for my liking. The bottom line being, you were still inconsistent. Well, that may be the case, but it could have been the invigilation which was inconsistent. That's true to some extent. You know, TK, when I was in college, you will not believe the amount of cheating that happened there. These boys, they used to keep chits God knows where on. In fact, one of the boys had a textbook inside his pants, and on being caught, he refused to open it. And then you could see these planes flying from one end of the corner to the other, and everybody going to the toilet. Did you ever try cheating? What do you say? Or you were the sincere boys? Is there something very precious in that bag? You know, he can't take his hands off it. Actually, I had this bag that I carried when I was in college. I could never take my hands off it. It was so funny. I had this small little brush and a lipstick and a tiny kajal and a broken mirror. Oh my God, those days, I used to love them. How do you maintain your hair? Maybe you can give me some tips. I use a comb. Smart. Good evening. तुम कहाँ थी? इतनी इम्पोर्टेंट असाइनमेंट छोड़कर बिना किसी को बताए कहाँ चली गई थी? और फिर सेलफोन भी ऑफ कर दिया था. नहीं मैम, आई एम नॉट अ फूल. तुम इतनी इरिस्पॉन्सिबल कैसे हो सकती हो? अगर हमें उस इंटरव्यू के सिलसिले में तुमसे कोई इम्पोर्टेंट जानकारी लेनी होती तो क्या होता? तुम ना ही अपना काम कर रही एंड यू आर ऑल्सो मेकिंग श्योर कि कोई और भी ना कर पाए. नहीं मैं बस वो आई डोंट केयर. ये एक ऑफिस है, यहाँ के कुछ कायदे हैं. जस्ट बिकॉज मैं तुम्हें एक फ्रेंड की तरह ट्रीट करती हूँ, तुम उसका फायदा उठा रही हो. तुम जानती हो इस हरकत की वजह से तुम्हारी नौकरी भी जा सकती है. लेकिन मैं इस बार ऐसा कुछ नहीं करूंगी, सिर्फ तुम्हें वार्निंग देकर छोड़ूं, और वो भी सिर्फ तुम्हारे पास रिकॉर्ड की वजह से. तुम्हारा नाम एक सीनियर पोजिशन के लिए रेकमेंड करना अभी गलत फैसला लग रहा है. यू विल गो नाउ. और हाँ, मुझे वो इंटरव्यू 8:30 बजे तक रेडी चाहिए. तुम कैसे करोगी वो तुम्हारी प्रॉब्लम. राज भैया, मैं निक्की बोल रही हूँ. पापा कह रहे थे कि तुम मेरी मंगनी में नहीं आ रहे. वो क्या है निक्की किया? तुम रो रही हो? नहीं. बताओ ना निक्की, क्या हुआ? तुम तो जानते हो पापा किसी की नहीं सुनते. तुम नहीं आओगे तो उनसे कौन कहेगा कि मैं शादी नहीं करना चाहती? क्यों निकी? मैं उस लड़की से प्यार नहीं करती. तो फिर उसे मंगनी क्यों कर रही हो? मंगनी जबरदस्ती भी तो करवाई जा सकती है. अब तुम क्या करोगी? अपनी शादी के कार्ड पढ़ते देखूंगी. फिर मुझे शादी के लिए तैयार किया जाएगा. फिर मंडप में ले जाया जाएगा. उसके बाद मैं भाग जाऊंगी. नहीं निकी, मैं आ रहा हूं. वो आ रहा है. क्लास वर्क और होमवर्क दोनों में कोई इंप्रूवमेंट नहीं, बिल्कुल पिछले साल की तरह. बुक्स आर स्टिल हिज एनिमीज. पढ़ना लिखना जैसे पनिशमेंट हो. इसकी इंग्लिश की हैंडराइटिंग कभी कभी रशियन जैसी लगती है. जान बूझ के मिस्टेक्स रिपीट करता है. ध्यान हमेशा क्लास के बाहर रहता है.
और आपने इसके एग्जाम पेपर्स देखे होंगे, हर सब्जेक्ट में अंडे उबाले हैं। आपने इसके एग्जाम पेपर भेजे थे? पिछले वेंसडे को पेरेंट सिग्नेचर के लिए, आज तक वापस नहीं आए। मैथ्स टेस्ट 3 × 9 = 3, बस इसके बाद सारे सवाल छोड़ दिए। कौन मानेगा ये युहान अवस्थी का छोटा भाई है? I'm dying. Did you have to eat that white bread? I told you not to eat that. I'm dying. You know how eating in the morning causes a guilt attack. Oh. Why did you have to eat it? Bhabhi brought it, so I ate it. Tilomita, do not cook anything for Kalpa unless she asks. But you only asked for toast. Without butter. Why did you put butter on it? How stupid can you get? She said no. Go answer the phone. No butter. Go and chatter some more in Bengali. It has to be for you. Amen. Hello. Who is it? Check. Kalpa, it's for you. Who is it? Anirudh. Wo kamina mujhe kyun phone kar raha hai? Tell him that he's sadly mistaken if he thinks I'm going to forgive him and take him back. And tell him, agar usne dobara phone karne ki koshish ki, to main uske tukde karkar usi ko khila dungi. Filthy, dirty dog, that his time is near, and he will die like a dog. I am potent, but... भगवान राम जी ने पाप का अंत किया था। अम्मा जी, इस लड़की को अब आप मुझसे नहीं बचा सकते, इसे यहीं छोड़ के निकल जाइए यहां से। जबान संभाल के डीएम, मेरे वीरपुर में खड़ा होकर तू मन नहीं धमका रहा है? एक इशारा करूंगी ना तो तेरा नाम बस तेरी ऑफिस की फाइलों में बचा रह जाएगा। लुगाई के गले में जाकर सज जा तू। मेरे लिए तो तू खाने में पड़ा हुआ कंकर है जो बड़ा परख का मना बाहर फेंक दिया। अम्मा जी से प्रकोप था, अम्मा जी भी नहीं बचा सकती इतना। गिनती एक की करूंगी, नाम बता दिया था ठीक, मैं तो इतना भून दूंगी कि तेरे घर आलान जलान के लिया कुछ नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। इब इस मुर्दे तो बुलवा ले अगर बुलवा सके मेरे दुश्मन का नाम। आवाज ना निकल रही के हलक पे मना जिंदा दी हैरानी मने इस बात की है कि तू इतना मूर्ख कैसे हो गया। तने मान लिया कि किसी देशी विदेशी लोहार के कारखाने में वो गोली बन गई है जो अम्मा जी की जान ले लेगी।
धर्मवीर ना कि मेरी छाती पे सामने तक गोली चलान का जिगर तो भगवान ने तेरे में लगाया ही नहीं। गुर्दे ढीले पड़ जाएंगे तेरे, तेरे हाथ तेरा साथ नहीं दे पाएंगे। चुनौती जो तो एक बाप की औलाद हो तो चला गोली। और जो तो तेरी मां तो नवीरपुर के नाले तो उठा के नहीं लाई हो तो चला गोली। धर्मवीर गोली चला। मेवा खान आए हो, उठाओ अपना टूम टामड़ा और बजा।